बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आहरी बढ़ ताती आहरी भीषण हेब सूर्य प्रकोप राज्य में 30 जाए रेड वार्निंग उपकूल और पश्चिम में असंभाल ताती जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेबे खरा संभाली होनी सते जेपरी आकाशरू निया झोल खसुची एप्रिल शेष में स्थिति सांघातिक है आग को पुणी मे मास अच्छी एभली ताती आगे घरे पंखा और कूलर भी काम करूनी काम पड़े बाहर को जावाक पड़ुछे हेले देहरे निया माड़ है परी लगुचे सारा राज्य स्थिति भयानक ली अन्य किछि मॉडल पूर्वानुमान देइछंती सारा राज्य स्थिति भयानक पूर्वानुमान कहूछि आहरी भीषण हेब सूर्य प्रकोप तेबे सोमवार बेलू 46 डिग्री छुईब सर्वोच्च तापमात्रा गरम और गुड़गुड़ी एभली अस्तव्यस्त करुला जे अनेक अंशुघात आक्रांत होती केवल भुवनेश्वर दिनक 15 जन अंशुघात आक्रांत होता सरकारी सूत्रु सूचना मिली ए 7 जन महिला भी अच्छा किंतु प्रकृत संख्या यह ढेर अधिक समय बढ़िया सहित ताती सहित निया हुलार माड़ अणनिश्वासी करथिला तेबे आज को मिसाई गत 12 दिन धरी ग्रीष्म प्रभाव कलबल कलानी एते लंबा समय धरी ग्रीष्म प्रभाव बहिबा राज्य प्रथम तेबे आहरी 5 दिन एथिरु त्राही नाही 30 जाए राज्य में अति प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव बहिब तेबे आसंता 48 घंटे तातीरु आहरी 2 डिग्री बढ़ी तेबे एथिबाई रेड वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग एते दिन धरी ग्रीष्म प्रभाव को सह्य करबा बेस विपज्जनक यह अनेकंक जीवन नहीं जाइपारे यार भयावहता अनुमान करी राज्यवासी को मेसेज जोगे सतर्क कराइछि स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर एसआरसी तेबे ग्रीष्म प्रभाव और टाण खर पदा को बाहरतु नहीं बोली परामर्श तेबे 27 केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर मयूरभंज झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ केन्दुझर ढेंकानाल बौद्ध नुआपड़ा अनुकूल अति प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव देखा मिली एथिपाई रेड वार्निंग जारी होपरि आसंता काली उपकूल अभ्यंतरण ओडिशार अधिकांश जिले में कलबल कर ग्रीष्म प्रभाव 29 और 30 भी उत्तर पश्चिम ततला पवन माड़ हेब बोली पाणीपाग विभाग आकलन करछि तेज वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर डॉक्टर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक भी सतर्क कराइछन्ते मे 1 तारिख आगरू तातीरु निस्तार मिलिबनी आसंता 5 दिन जाए सारा ओडिशा ततला हेब पश्चिम ओडिशा और केन्द्रीय ओडिशा भी तातीरे फुटेब एठारे तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 3 ରୁ 6 डिग्री बढ़ीजिब मे 1 पर दक्षिण उपकूल 3 पर उत्तर उपकूल और 5 पर अभ्यंतरण ओडिशा रे ताती कमिब बोली से बड़ आकलन करछन्ते तेज आज गंजाम गजपति कंधमाल बौद्ध कलाहांडी नयगढ़ कोरापुट रायगढ़ मालकानगिरी को छाड़ी बाकी सब जिले में ताती बढ़ी तेज आसंता काली पूरा राज्य में प्रचंड ताती अनुभूत हो एप्रिल 30 रे ताती 44 डिग्री रही सेहीपरि 28 ରୁ 30 तारिख भितर राजधानी ताती 45 ରୁ 46 डिग्री रही अन्य किसी मॉडल पूर्वानुमान देते।